एक पेशेंट ने कहा कि वो जैसे खाना खाते हैं तो उनको डकारें शुरू हो जाती हैं और तेज़-तेज़ डकारें उनको आ रही होती हैं और पेट भी गैस भी महसूस हो रही होता है, मैदा भी डिस्टर्ब रहता है। तो इस एक अलामत को देखते हुए मैंने उनको अर्जेंटम नाइट्रिकम 30 की पोटेंसी में लिख के दे दी और उनको कहा कि ये 1-2 महीने इस्तेमाल करें, फिर मुझे बताइएगा कि तकलीफ़ कैसी है। जब चंद महीने बाद उनकी मुलाकात हुई तो अल्हम्दुलिल्लाह वो पेशेंट मुकम्मल तौर पे ना सिर्फ़ उसकी डकार का मसला ख़त्म हो गया था, बल्कि उसके मैदे के जो भी मसाइल थे, गैस्ट्रिक इश्यू था, वो भी बिल्कुल ठीक-ठाक हो गया था। लिहाज़ा किसी को भी अगर इस तरह का मसला हो, उनकी ये कंडीशन बहाल होना शुरू हो जाएगी इंशाअल्लाह।